देखो देखो ये लड़का ओ शमशान भाई, में ये आके लड़का क्या कब्र कर को रहा है खोदकर यार मरी हुई लड़की इस के साथ लाश के गंदी साथ? हरकत करता था। और ओ, आज ये तो भी इस गंदा काम शमशान कर रहा घाट में है। एक जवान औरत की कब्र दिया लगता गया है और फिर ये आ रहा है आदमी किसी सभी के लोगों की पास। चले जाने के बाद उस मरी हुई औरत के ओ साथ गंदी भाई, हरकत करने वाला है और ये आकर तो उस बहुत कब्र ही को खुदाई खतरनाक करने लड़का लगते है। हैं और जल्दी जल्दी मिट्टी को ये हटाने देखो भाई, लगते हैं। और खोदने कुछ लगा देर उसको। खुदाई करने के बाद लड़की की बॉडी दिखाई देती है ओ और लड़का भाई, बॉडी खोद के ही ऊपर चुका मिट्टी है। को हटाने लगते हैं ताकि आज भी लड़की के साथ मजा ले सके। लेकिन ओ आज इस यार, लाश ने कुछ ऐसा किया जिसे देखकर सच में आपकी रोंगटे खड़े हो जाएगी। लेकिन उससे पहले बहुत ही जाओ गंदा बेटे, लड़का अगर है। अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन सही आज है मेरे भाई, लिए लाइक नहीं करोगे सब्सक्राइब क्या? कर और दो। कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। जैसे ही मिट्टी हटाए उस लाश ओ की भाई, एक हाथ ने इसको कोई लड़के का पकड़ेगा हाथ पकड़ सर। लिया और ओ आत्मा भाई, बोलता पकड़ है लिया, कि इसी इतना ने पकड़ बेशर्म लिया। कैसे हो सकता है, तुझे भी आज जिंदा मेरे हो गई साथ मरना लाश तो। पड़ेगा।